तो दोस्तों हम लोग को टाइमिंग चेंज करने के लिए सबसे पहले इसका ऊपर के कवर को आपको खोल लेना है। इसके बाद आपको ये आई सील जो होता है ये, ठीक है, तो इसको आपको खींच के निकाल देना है। देख सकते हैं ये मैंने इस आई सील को निकाल दिया, ठीक है। और इसके बाद देखिए आप लोग का ये टाइमिंग चेन है, ठीक। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ ये टाइमिंग चेन कितना ढीला है। ये देखिए काफ़ी ढीला हो चुका है ये टाइम। कार्बोरेटर खोल लेना है, ठीक है। यहाँ पे कार्बोरेटर आपको खोल लेना है। यहाँ पे आपका जो है टाइमिंग चेन एडजस्टमेंट के लिए यहाँ पे दिया होता है, ठीक है। और इसके बाद हम लोग को ये खोल लेना है, ये हेड। यहाँ पे ये नट दिया है कि यहाँ नट होता है, ठीक है। देख सकते हैं ये हम लोग का हेड है, ठीक। और यहाँ पे आपका टाइमिंग चेन है। अब इसके बाद हम लोग को इस कवर को खोलना है, इस प्लास्टिक वाले इस कवर को, ठीक। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यही है हम लोग का टाइमिंग चेन एडजस्टमेंट।